નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો મારી યુટ્યુબ ચેનલ વિદ્યાદીપમાં આપ સૌનું હાર્દિક સ્વાગત છે મિત્રો આજના વિડીયોની અંદર આપણે ધોરણ 8મો વિષય છે હિન્દી thema વિચાર સેમિસ્ટરમાં પાઠ 7મો આ પાઠનું નામ છે હારકી જીત આ પાઠના ગાલા સાથે પુઠીમાં પ્રશ્નો અને તેના જવાબો વિશે આજે આપણે આ વિડિયોની અંદર માહિતી મેળવીશું વિદ્યાર્થી મિત્રો જો તમે મારી ચેનલમાં નવા હોય તો મારી ચેનલને જરૂરથી સબસ્ક્રાઇબ કરો

दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प चुनकर उसका क्रम अक्षर प्रश्न के सामने बॉक्स में लिखिए पहला प्रश्न बाबा भारती के घोड़े का नाम क्या था तो जवाब ऑप्शन ए सुल्तान बीजो प्रश्न बाबा भारती कहाँ रहते थे झोपड़ी में ऑप्शन बी तीजो तो प्रश्न छे इलाके के प्रसिद्ध डाकू का नाम क्या डाकू का नाम था खड़क चौथो प्रश्न घोड़ो की चाल देखकर कर डाकू के हृदय पर सांप लौट गया ऑप्शन उसे प्रश्न जहां घोड़ा बांधा, बांधा जाता है उसे अस्तबल कहते हैं ऑप्शन ए छठो प्रश्न कंगले को देखकर बाबा ने घोड़ा रोक दिया क्योंकि उसकी आवाज में करुणा थी ऑप्शन ए सातवां कंगले ने अपने को दुर्गा दत्त वैद्य का सौतेला भाई बताया ऑप्शन डी आठवां प्रश्न बाबा भारती चाहते थे कि लोग गरीबों पर ऑप्शन बी विश्वास करना न छोड़ दे। प्रश्न बाबा भारती ने अपनी निज की हानि को मनुष्यत्व की हानि पर न्योछावर कर दिया दसवो प्रश्न छे बाबा भारती सुल्तान से लिपट कर ऐसे रोने लगे जैसे ऑप्शन ए पिता बिछुड़े हुए पुत्र से मिल रहे हो।્યાર પછી બીજો પ્રશ્ન છે કોષ્ટકમેસે ઉચિત સબ્દ ચુનકર रिक्तસ્થનોની પૂર્તિ कीजिए। પેલું બાબા ભારતી उसकी चाल पर लट्टू थे बिजामावसे खटा। તીજામાં આવશે છવી. ચોથામાં ચીખ. પાંચમામાં આવશે રેખા અને છઠ્ઠામાં આવશે અસ્તબળ। त્યાર પછી ત્રીજો પ્રશ્ન છે કોષ્ટકોમાં دیے ગયેલા શબ્દોની સહાયતાથી रिक्त स्थान ન ભરીએ તે લીખાલી જગ્યામાં આવશે કુખ્યાત બીજામાં આવશે અતિ ત્રીજી ખાલી જગ્યામાં આવશે દાસ ત્યાર પછી ચોથો પ્રશ્ન છે સહી વાક્યંસચન કરવિતાનો કો પૂર્ણ कीजिए પેલું વાક્ય આપણે સેવાબાપા પાર્થિકો એસે लगने लगा था કે વે સુल्तान કે બિના નહીં રહે જ સકતે त्यार बीजो वाक्य बाबा भारती की सारी रात अस्तबल में कटने लगी क्योंकि उन्हें घोड़ा चुरा जाने का डर था तीजो वाक्य बाबा भारती फुले नहीं समाते थे क्योंकि सुल्तान के रूप रंग और चाल पर वे मुक्त थे चौथो वाक्य बन से बाबा भारती को अपाहिज पर नहीं हुआ क्योंकि उसकी आवाज में करुणा थी पांचवा वाक्य सुल्तान को वापस लौटाने के बाद खड़क सिंह की आंखों में आंसू थे पांचवो प्रश्न निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य में लिखिए प्रश्न बाबा भारती कौन थे जवाब बाबा भारती भगवत भजन करने वाले एक संत पुरुष थे बीचो प्रश्न छे बाबा भारती को अपना घोड़ा देखकर किस प्रकार का आनंद मिलता था जवाब माँ को अपना बेटा और किसान को अपना लहलहाता खेत देखकर जो आनंद मिलता है वैसे ही आनंद बाबा भारती को अपना घोड़ा देख कर मिलता था त्रीजो प्रश्न बाबा भारती सुल्तान की चाल के बारे में क्या कहते थे वह इस तरह चलता है जैसे मोर घटा को देख कर नाचता है चौथा तो प्रश्न खड़क सिंह कौन था खड़क सिंह अपने इलाके का कुख्यात डाकू था पांचवा प्रश्न छे खड़क सिंह बाबा भारती के पास क्यों आया खड़क से बाबा भारती के घोड़े को देखने की इच्छा से उनके पास आया छठो प्रश्न छे बाबा भारती का हृदय किसके लिए अधीर हो उठा बाबा भारती का हृदय खड़क से के मुँह से अपने घोड़े की प्रशंसा सुनने के लिए अधीर हो उठा सातवां प्रश्न छे बाबा भारती को रात में नींद क्यों, क्यों नहीं आती थी जवाब क्योंकि उन्हें खड़क द्वारा उनके घोड़े को चुरा ले जाने का डर था आठवां प्रश्न अपाहिज ने बाबा भारती से क्या विनंती की वे उसे अपने घोड़े पर बिठा कर तीन मील दूर रामवाला में उनके सोतेले भाई के यहाँ पहुंचा दिया। नौवा प्रश्न बाबा भारती के आश्चर्य का ठिकाना क्यों न रहा क्योंकि जिस कंगले को उन्होंने घोड़े पर बिठाया था वह डाकू खड़क था दसवां प्रश्न सुल्तान पर सवार खड़क सिंह ने बाबा भारती से क्या कहा सुल्तान पर सवार खड़क सिंह ने बाबा भारती से कहा कि अब यह घोड़ा मैं आपको न दूंगा प्रश्न खड़क सिंह की धोखेबाजी से बाबा भारती को किस बात का डर था बाबा भारती को इस बात का डर था कि लोगों को इस घटना का पता चलने पर वे किसी गरीब पर विश्वास नहीं करेंगे त્યાર પછી 12મો પ્રશ્ન છે ખડકસિંહ કો બાબા પાર્તી દેવ કા ક્યો લાગે ખડકસિંહ કો બાબા પાર્તી દેવતા લાગે ક્યોકી ઉને અપને હાની કી નહીં ગરીબો કી હાની કી ચિંતા થી ત્યાર પછી છઠ્ઠો પ્રશ્ન છે નિમનલખિત પ્રશ્નો કે ઉત્તર દદો વાક્ય મે લખીએ પેલો પ્રશ્ન બાબા પાર્તી કે કોડા કી ક્યા વિશેષતા થી તો તેના જવાબ માં આવશે બાબા પાર્તી કા કોડા બહોત થી સુંદર ઓર બલવાન થા वह से दौड़ता था तो जैसा हवा में उड़ रहा हूँ तीसरा प्रश्न खड़क सिंह का हृदय किसके लिए अधीर हो उठा जवाब खड़क सिंह ने बाबा भारती के घोड़े सुल्तान की कीर्ति सुनी तब उसका हृदय घोड़े को देखने के लिए अधीर हो उठा तीजो प्रश्न घोड़ा देखकर खड़क सिंह के मन में क्या विचार आया खड़क सिंह के मन में विचार आया कि ऐसा घोड़ा तो मेरे पास होना चाहिए एक साधु को ऐसी चीजों से क्या मतलब चौथो प्रश्न छे बाबा भारती घोड़े को खोलकर बाहर क्यों लाए खड़क सिंह ने सुल्तान की चाल देखने की इच्छा प्रकट की थी उसके मुंह से अपने घोड़े की प्रशंसा सुनने के लिए बाबा भारती घोड़े को अस्तबल से खोलकर बाहर आई पांचवा प्रश्न छे मनुष्य होने के नाते बाबा भारती में कौन सी दुर्बलता थी जवाब मनुष्य का यह स्वभाव है कि वह अपनी वस्तु की प्रशंसा दूसरों के मुख, मुख से सुनना चाहते हो बाबा भारती में भी यह दुर्बलता थी कि वे लोगों से अपने घोड़े की प्रशंसा सुने छठो प्रश्न बाबा भारती किस बात से डर गए थे खडक्शी ने बाबा भारती से कहा था कि वह सुल्तान को उनके पास नहीं रहने देगा खड़क की इसी धमकी से बाबा भारती डर गए थी सातमो प्रश्न बाबा भारती घोड़े के बारे में असावधान क्यों हो गए जवाब कई महीने बीत गए पर खड़क सिंह अपनी धमकी के अनुसार घोड़ा लेने नहीं आया इसीलिए बाबा भारती घोड़े के बारे में असावधान हो गए त्यार पी आठव प्रश्न छे हृदय परिवर्तन के बाद खड़क सिंह ने क्या किया जवाब हृदय परिवर्तन के बाद खड़क सिंह रात के अंधेरे में बाबा भारती के मंदिर गया उसने चुपचाप घोड़े के उसके अस्तबल में बांध दिया वो चल गया चला गया नवा प्रश्न घोड़े को अस्तबल में देखकर बाबा भारती ने क्या किया घोड़े को अस्तबल में देखकर बाबा भारती दौड़े और उसके गले से लिपटकर रोने लगे वे बार बार उसके पेट पर हाथ फेरने और मुंह पर थपकिया देने लगे त્યારપછી 7મો પ્રશ્ન છે નિમનલખિત પ્રશ્નો કે ઉત્તર લખી પેલો પ્રશ્ન બાબા ભારતી apna સમય કેસે બતાતે થે બાબા ભારતી ગામ કે બહાર એક છોટે સે મંદિર મે રહેતે થે ઓ ભગવાન કા પજન કરતે થે ઉનહોને એક ઘોડા પાલ રખા થા ਜિસે વે સુल्तान કહકર પુકારતે થે ભગવાન કે પજન સે જો સમય બચતા ઉસે વે ઘોડે કી સેવા મે લગાતે થે वे अपने हाथ से उसका खरहरा करते और उसको दाना खिलाते थे संध्या समय वे सुल्तान पर सवार होकर आठ दस मील का चक्कर काटते थे इस प्रकार बाबा भगवान भारती अपना समय बिताते थे बीचों प्रश्न बाबा भारती को किसका डर लगने लगा क्यों जवाब माओ से खड़क से बाबा भारती के पास आकर उनके घोड़े सुल्तान को देख गया था ऐसा घोड़ा उसने आज तक नहीं देखा था वह उसकी चाल पर मुक्त हो गया था जाते जाते वह बाबा भारती से कह गया था कि वह सुल्तान को उनके पास न रहने देगा। वह डाकू था और जो वस्तु उसे पसंद आ जाए उस पर अपना अधिकार समझता था उसके पास बाहुबल था इसीलिए बाबा भारती को खड़क सिंह का डर लगने लगा तीजो प्रश्न खड़क सिंह ने सुल्तान को कैसे प्राप्त किया जवाब एक दिन संध्या समय बाबा भारती सुल्तान पर सवार होकर घूमने निकले रास्ते में उन्होंने एक अपाइज की करुणा भरी आवाज सुनी उसने बाबा से घोड़े पर रामवाला गांव पहुंचाने की प्रार्थना की बाबा ने तरस खाकर उस अपाहिज को घोड़े पर बिठा लिया और स्वयं लगाम स्वयं लगाम पकड़कर चलने लगी और अपाहिज ने झटका देकर बाबा भारती से हाथ से लगाम छीन ली और वह घोड़े को लेकर वह और कोई नहीं डाकू खड़क खड़क सिंह ने सुल्तान को प्राप्त किया तार पची चौथो प्रश्न इस घटना को किसी के सामने प्रकट न करना ऐसा ऐसा भार, बाबा भारती ने क्यों कहा जवाब बाबा भारती संत पुरुष थे दिन दुखियों के प्रति उनके हृदय में अपार करुणा थी किसी अपाहिज के करुण पुकार सुनकर उसका हृदय पिघल जाता था उनकी इसी दयालुता का लाभ उठाकर खड़क सिंह ने उन्हें धोखा दिया बाबा भारती को लगा कि अगर खड़क सिंह की इस धोखेबाजी का पता लोगों को लग जाएगा तो वे किसी गरीब या दिन दुखी पर विश्वास नहीं करेंगे फिर कोई किसी अपाहिज की मदद नहीं करेगा यही सोचकर उन्होंने खड़क सिंह के खड़क सिंह से उनकी धोखेबाजी से घोड़ा लेने की बात किसी के सामने प्रकट न करने के लिए कहा प्रश्न खड़क सिंह का हृदय परिवर्तन क्यों हुआ बाबा भारती ने खड़क सिंह से प्रार्थना की थी कि वह घोड़ा भले ही ले जाए पर घोड़ा हत्या ने किया घटना किसी के सामने प्रकट न करे जिस तरह छल कपट कर जिस तरह छल कपट करके उसके घोड़ा बाबा से छीना उसे सुनकर लोग किसी गरीब पर विश्वास नहीं करेंगे बाबा भारती के ये शब्द खड़क सिंह के खड़क से कानों में गूंजते रहे उसे लगा कि बाबा आदमी नहीं देवता है उन्हें अपने हानि की नहीं गरीबों की चिंता है उसे ऊँचे विचारों वाले पुरुष को धोखा तो देकर उसने अच्छा नहीं किया उस उनका घोड़ा लौटा देना चाहिए इस प्रकार खड़क परिवर्तन हुआ प्रश्न घोड़े को वापस आया देखकर बाबा भारती ने घोड़े से कैसा बर्ताव किया जवाब घोड़े को वापस आया देखकर बाबा भारती के खुशी का ठिकाना न रहा वे उसके गले से लिपटकर रोने लगे वे बार बार उसके पीठ पर हाथ फेरने लगे और उसके मुंह पर थपकिया देने लगे घोड़े की वापसी पर संताप संतोष प्रकट करते उन्होंने कहा कि अब कोई गरीबों की से सहायता से मोह नहीं मोड़ेगा इस प्रकार घोड़े को वापस आया देखकर बाबा भारती ने उससे वही बर्ताव किया जो एक पिता बहुत दिन से बिछुड़े हुए पुत्र के मिलने पर करता है सातवां प्रश्न छे अब कोई गरीबों की सहायता से मोह नहीं मोड़ेगा ऐसा बाबा भारती ने क्यों कहा तो तेनालीराम खड़क सिंह ने गरीब और को अपाहिज बनकर बाबा भारती को धोखा दिया था। उन्हें था उन्हें डर कि इस घटना का पता चलने पर लोग गरीबों दिन दुखियों और अपाहिजों पर विश्वास नहीं करेंगे लेकिन खड़क सिंह जिस शाम को बाबा भारती का घोड़ा ले गया उसी रात को वह उसे बाबा के अस्तबल में बांध गया था अखड़क सिंह की धोखेबाजी की बात फैलने का डर नहीं था इसीलिए बाबा भारती ने कहा कि अब गरीबों की सहायता के सहायता से कोई मुंह नहीं मोड़ेगा आठवां प्रश्न इस कहानी का शीर्षक हार की जीत क्यों रखा गया है अथवा तो बीजो प्रश्न आरीते पर पूछा बाबा भारती की हार जीत में कैसे बदल गई जवाब डाकू खड़क अपाहिज के रूप में था इसीलिए बाबा उसे पहचान नहीं सके और वह उनसे छीन ले गया उस तरह बाबा भारती खड़क से हार गए थे परंतु परंतु गरीबों के प्रति बाबा की चिंता का तो डाकू के दिल पर गहरा असर पड़ा अपने किए पर उसे बहुत पछतावा हुआ रात के अंधेरे में वह सुल्तान को फिर बाबा भारती के अस्तबल में बांध गया इस प्रकार बाबा की हर जीत में बदल गई इसीलिए कहानी का शीर्ष हार की जीत रखा गया है त्यार पछी नवमो प्रश्न छे टिप्पणी लिखिए बाबा भारती बाबा भारती की महानता बाबा भारती एक सदाचारी संत थे उनका हृदय विशाल था और उनके विचार ऊंचे थे उनके हृदय में दिन दुखियों के प्रति अपार करुणा थी दिन दुखियों की सेवा करना भी अपना कर्तव्य समझते थे उन्हें अपनी हानि की अपेक्षा गरीबों और दिन दुखियों की हानि की अधिक चिंता थी इसीलिए उन्होंने खड़क सिंह से घोड़े को छल पूर्वक लेने की बात किसी के सामने प्रकट न करने की प्रार्थना की बाबा पार्थिव के उच्च विचारों ने खड़क सिंह जैसे कुख्यात हृदय परिवर्तन कर दिया अपनी हार को कभी अपनी हार को भी जीत में बदल लेने वाला बाबा भारती सचमुच एक दर्जे के इंसान थे प्रश्न, यदि बाबा भारती की जगह आप होते, तो क्या करते? यदि बाबा भारती की जगह में होता तो थाने में जाकर यह शिकायत दर्ज करता कि डाकू खड़क सिंह से मुझे खतरा है वह मुझे धमकी दे गया है कि वह मेरा घोड़ा मुझसे छीन ले जाएगा उसकी धमकी के कारण मैं चौबीसों घंटे भयभीत रहता हूँ पूरी रात घोड़े की रखवाली में बीत जाती है अपने बचाओ का मेरे पास कोई उपाय नहीं है वह किसी भी समय मेरे घोड़ा उठा ले सकता है मैं थानेदार साहब से प्रार्थना करता कि वह इस संबंध में ठोस कार्रवाई कर मुझे उस खतर खतरनाक डाकू के पैसे मुक्त करे त્યાર પછી આઠમો પ્રશ્ન છે નિમનલખિત મુહાવરે કે અર્થ લખકર વાક્ય મે પ્રયોગ कीजिए પેલું છે લટ્ટો હોના તેનો અર્થ છે મુક્ત હોના વાક્ય લોક જાદુગર કે જાદુ પર લટ્ટો હો જાતે છે બીજો છે ચૈન આના અર્થ છે માનસિક શાંતિ મળના વાક્ય બારિશ મે બેટે કે ઘર લોટને પર માકો ચૈન આયા ત્રીજો છે કાન નો તક પહોંચના તેનો અર્થ છે સુનવા વાક્ય સેનાપતિ કે अत्याचारों की खबर बादशाह के कानों तक पहुंची चौथो छे आंखों से गुजरना तेनो अर्थ से देखना वाक्य ऐसा भव्य दृश्य कभी मेरी आंखों से न गुजरा था पांचवों छे हृदय पर सांप लौटना तेनो अर्थ से ईर्ष्या पैदा करना वाक्य मेरी नई कार देखकर पड़ोसियों के हृदय पर सांप लौटने लगा त्यार पछी छठो छे फुला न तेनो अर्थ से बहुत प्रसन्न होना वाक्य लोगों के मुंह से बेटी की प्रशंसा सुनकर माफूली न साथ मुझे आश्चर्य का ठिकाना न रहना तेनो अर्थ से बहुत आश्चर्य होना वाक्य अपने मित्र को दूरदर्शन पर देखकर मेरे आश्चर्य का ठिकाना न रह आज मुझे दिल टूटना तेनो अर्थ से निराश हो जाना वाक्य मित्र के विश्वासघात करने पर युवक का दिल टूट गया

બસ ટીવી મેં આખે વિદાય નવમો પ્રશ્ન છે કિસને કિસ્સે કહા સહી ઉત્તર કે સામને સહી પેલું છે દુર્ગા દત્ત વૈધ્ય કા નામ સુના હો સૌ પેલા પાયું તો આ વાક્ય છે તે અપાયિજ બાબા ભારતી સે કહા ત્યાર પછી બીજું વાક્ય છે તે બાબા પાર્થિવને ખડક છે તેનો વિરોધી શબ્દ લખી અને વાક્ય બનાવવાનું છે સુંદર તો તેનો વિરોધી શબ્દ કુરુપ વાક્ય કા ચહેરા કુરુપ થા ત્યાર પછી બીજો શબ્દ છે જમીન તો તેનો વિરોધી શબ્દ આસમાન વાક્ય मिला आसमान देखकर यात्री खुश हुए संध्या तो तेनो विरोधी शब्द उषा वाक्य उषा की लाली मां दर्शनीय थी गरीब तो तेनो विरोधी शब्द अमीर वह जमींदार बहुत अमीर था विश्वास तो अविश्वास वाक्य सेठानी को नौकर पर अविश्वास था त्यार पछी अग्यारमो प्रश्न छे दिए गए शब्दों में उपसर्ग जोड़कर नए शब्द बनाइए प्रतिवत्ता दिन बराबर प्रतिदिन બારમો પ્રશ્ન એક ગયા શબ્દો મેડ શબ્દ મુખ વત્તા બરાબર મૌખિક શબ્દ બનશે મનુષ્યવત્તા મનુષ્યત્વ ભૂતવત્તા ભૌતિક બરાબર સામાજિક અને સમવત્તા નિમ્ન લેખિત અન્ય વાક્ય મેં પ્રયોગી વિદ્યાર્થી મિત્રો અહીં જે વાક્ય આપેલા છે તેમાંથી વિશેષણ શોધી અને આપણે નવું જ વાક્ય બનાવવાનું છે તો પેલું વાક્ય છે કહેતે હે દેખને મેળા સુંદર હે તો આ વાક્ય છે તેમાં વિશેષણ છે સુંદર નવું વાક્ય છે આ ત્રીજું વાક્ય છે તેમાં વિશેષણ છે ઠંડે અમને ઠંડે સ્નાન ક્યાં ચોથું વાક્ય છે તેમાં વિશેષણ પ્યારે વાક્ય માં પ્યારે છે લેપટ કરોને લાગી त્યાર પછી આ પાંચમો વાક્ય છે તેમાં વિશેષણ છે પ્રતિતને નવું વાક્ય બનાવ્યું છે સચિન તેંડુલકર પ્રતિત ખેલાડી છે ત્યાર પછી 14મો પ્રશ્ન છે मान લો આપકે ગામની બેંકમાં લૂંટ પડી લૂંટ કિસ ગલતી કે કારણ હુઈ હોગી લૂટેરે કોન હો સકતે હે ઇસ ઘટના કા અનુમાન લગાઈએ ઓર લૂટયા ચોરી સે બચને કે લિયે ક્યા ક્યા સાવધાની રખની ચાહીએ લખી વિદ્યાર્થી મિત્રો અહી આપણે ચોરીથી બચવા માટે કઈ કઈ સાવધાની રાખવી પડે તો ત્યાર પછી પંદરમો પ્રશ્ન છે પરિચ્છેદ પટકલ પ્રશ્નો કે ઉત્તર दीजिए વિદ્યાર્થી મિત્રો અહીં જે ફકરાઓ આપેલા છે તે ફકરાઓ વાંચી અને તેના આધારે પ્રશ્નોના જવાબ આપવાના છે पहला प्रश्न छे सही उत्तर पर सही का निशान लगाइए सोना हीरन का रंग कैसा था सुनहरा बीजो मृग समूह किसकी आहट से चौक कर भागा शिकारियों की त्यार पछे बीजो प्रश्न छे रिक्त स्थान पर ये तो पहला मा आवशे शैशवावस्था बीजा मा आवशे व्यथा कथा त्यार पछी त्रीजो प्रश्न छे निम्नलिखित शब्दों के अर्थ लिखिए आहट तो तेनो अर्थ चाप શૈશવાવસ્થા તો બચપન ચોથો પ્રશ્ન વિરોધી શબ્દ લખવાના છે લઘુ તો વિશાલ અને માનવ તો તેનો વિરોધી શબ્દ પાંચમો પ્રશ્ન છે સોના કી શારીરિક બનાવટ કેસી હિરણ કી શારીરિક બનાવટ રેશમી કે સમાન થી કોમલ શરીર લઘુ થા છોટા થા છોટા સા બડી બડી આંખે પાણીદાર થી सोलमो प्रश्न छे एक दिन बाद अकबर ने अपने दरबारियों से पूछा बताओ दुनिया में सबसे अधिक शक्तिशाली कौन है दरबारियों का जवाब क्या होगा और बीरबल ने क्या कहा होगा कहानी आगे बताओ दुनिया में सबसे अधिक शक्तिशाली कौन है अकबर के इस प्रश्न के उत्तर में किसी दरबारी ने हाथी को सबसे अधिक शक्तिशाली बताया तो किसी ने सिंह को इस तरह दरबारियों ने अपने अपने ढंग से जवाब दिए जब इसका उत्तर देने के लिए बीरबल से कहा गया तब उन्होंने सूरज को सबसे अधिक शक्तिशाली बताया अकबर ने पूछा कैसे तब बीरबल ने यह कहानी सुनाई एक बार हवा पानी और सूरज में बहस छिड़ी तीनों स्वयं को सबसे अधिक शक्तिशाली बता रहे थे एक देवदूत ने उन तीनों की बातें सुनी उसने कहा देखो वह यात्री कोट पहन पहने जा रहा है जो उसका कोट उतरवा दे वही सबसे अधिक शक्तिशाली है सबसे पहले हवा आगे बढ़ी और तेज चलने लगी उसने तूफानी रूप ले लिया यात्री का कोट फफड़ाने लगा उसने हाथ से कसकर कोट को पकड़ रखा आखिर हवा ने हार मान ली अब पानी ने अपनी ताकत दिखानी शुरू कर दी જોર કી બાર લગી યાત્રે પૂરી તરફ ગયા ત્યાર પછી સત્તરમો પ્રશ્ન છે દિય ગયા શબ્દો કે અર્થ છે શબ્દ પહેલી પૂર્ણકી છે વિદ્યાર્થી મિત્રો અહીં જે કોષ્ટક આપેલો છે તેમાં ક્રમ આપેલા છે તો આપણે આ કોષ્ટક છે તેના આ જે શબ્દ આપેલા છે તેનો અર્થ એ આપણે અહીં આપવાનો છે ઈચ્છા તો તેનો અર્થ થશે અભિલાષા ત્યાર પછી બીજો શબ્દ છે તો તો તેનો તેનો અર્થ અર્થ થશે થશે ત્રીજો શબ્દ છે અચાનક સહસા અને ચોથો શબ્દ છે દયા તો તેનો અર્થ થશે કરુણા ત્યાર પછી આપણે સીધા આ રીતે શબ્દો છે તેના અર્થ લખવાના છે બે ચેન તો અધીર બડાઈ તો પ્રશંસા સત્ય

મારી ચેનલ ને જરૂરથી સબસ્ક્રાઈબ કરો વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી મળીશું પાઠ આઠ ની અંત સુધી આવજો